अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो कैसे हो आप लोग? आई हो आप ठीक हो। अभी हम जो स्टूडेंट में का टाइम हो गया, 7:30 बज गए। अभी स्टूडेंट में 7:30 बजे हैं, तो अभी मैं स्कूल की तरफ जा रहा हूँ। तो आज मैं सोचा सुबह व्लॉगिंग करता हूँ, क्योंकि स्टूडेंट में जो बहुत सर्दी हो रही है और साथ में ना बहुत स्नो भी हो रही है। रात से तकरीबन रात के 8 बजे से लेकर अभी तक स्नो हो रही है, तो बहुत स्नो हो रही है। तूफान आया हुआ था स्नो का। तो भाई यही अगर इससे अच्छा पाकिस्तान होती ना स्नो, तो स्कूल वालों ने कहना था छुट्टी करो। स्टूडेंट में नहीं ऐसा होता, बाहर के मुल्कों में कहते हैं स्कूल। ये देखे अभी तक इधर बहुत ज़्यादा स्नो हो रही है। जहाँ देखो स्नो, जहाँ देखो वाइट वाइट नज़र आ रहा है आपको। तो इधर मेरे शूज़ देखे। अभी मैं स्कूल की तरफ जा रहा था, तो इधर ये देखिए ये गाड़ी आई हुई है स्नो उठाने के लिए। तो ये हर दफ़ा गाड़ी आती है स्नो उठाने के साथ। तो अभी ये गाड़ी उठा रही है स्नो, ये देखें। तो ये बाद में एक साइड पे कर देंगे। तो अभी मुझे भी आराम से चलना पड़ रहा है, क्योंकि अभी स्नो में स्लिपिंग होती है। तो ये देखें ना, अभी हर जगह स्नो ही स्नो है। गाड़ियों की हालत देखें। यहाँ से तो साफ पड़े हैं, लेकिन इस सड़क पर भी देखें ना, सड़क पर इस दफ़ा बहुत ज़्यादा। पहले तो उठा लेते थे जल्दी, लेकिन हम दूर दूर तक नज़र भी कुछ नहीं इतना ज़्यादा आ रहा। अभी सिग्नल रेड हुआ हो तो पीछे दबाते हैं, तो देखते हैं अभी कब ग्रीन होगा। तो जो है ना, इस दफ़ा स्टूडेंट में बहुत ज़्यादा स्नो है 2023 में ना। अभी सिग्नल ग्रीन हो गया, तो हम चलते हैं ऐसा। तो पिछली दफ़ा जब पहली दफ़ा स्नो हुई थी ना, तो मैं इधर गिरा था। इधर आके मुझे लगा भी स्नो हो रही है तो कहाँ स्लिपिंग हो गई, लेकिन इधर मैं गिरा था इस साइड पे। तो कोई नहीं, हम अपने स्कूल की तरफ चलते हैं और आप मौसम एंजॉय कीजिए। अभी मेरे हाथ भी जो बहुत ठंडे हो रहे हैं। मैंने कहा से मोबाइल पकड़ा, मैंने हाफ ग्लव्स पहने हुए हैं। तो अभी साथ में ठंडी हवाएं चल रही हैं बहुत तेज़, और साथ में स्नो भी हो रही है अभी फुल तेज़। ये देखे ना, इधर वो ढेर लगा हुआ स्नो का। इधर बिल्डिंग, इस साइड मेरा स्कूल है। तो अभी ये देखे इधर गाड़ियों की हालत, गाड़ी भी स्नो फुल है। इधर काम चल रहा था। तो इस साइड पे ना जो हॉस्पिटल है, ये देखे इस साइड पे पार्क था। इधर भी कुछ सही से मतलब नज़र नहीं आ रहा, इधर घास वगैरह था, कुछ नज़र नहीं आ रहा। ये देखे ना, इधर अब दरख्तों पे भी बर्फ़ है। उस साइड पे आके मेरा ना स्कूल है, सेंट्रल स्कूल। तो आपको वो भी दिखाऊंगा आगे जाके। तो अभी आप मौसम का एंजॉय कीजिए। और ये देखें स्नो कितनी ज़्यादा है। अब स्नो नज़र आ रही है। तो इधर ज़्यादा फिर से तेज़ स्नो हो गया। पहले ऐसा हुई थी, तो अब तेज़ हो गया फिर से। तो ये अभी मैं पीछे से आया था। ये देखें करीबन मैं अपने स्कूल के पास तो पहुंच गया। छोटे बच्चों का स्कूल है, उधर आगे मेरा स्कूल है। अभी मैं इधर स्कूल के पास आ गया हूँ। ये मेरा स्कूल है, बाहर की साइड है, ये फ्रंट साइड। तो ये देखें ये मेरा स्कूल है। इधर स्कूल में बच्चे ना स्नो ऐसे इंजॉय कर रहे हैं। ये देखें सब बच्चे इधर। अभी है ना, जब मुझे स्कूल से छुट्टी हो गई है, तो अभी मैं स्कूल में हूँ। तो अभी मुझे मतलब मैंने बैग लिया, बैग वगैरह। तो अभी मैं आपको लेके जाता हूँ इधर स्कूल, थोड़ा सा दिखाऊंगा। तो अभी मैंने इधर ये जगह बनी हुई है, इधर कोई नहीं आता, तो इधर मैं आया हूँ। तो ये मेरे स्कूल की थोड़ी सी बाहर वाली जगह, यहाँ से ना ये सामने नज़र आ रहा है आपको। इधर से लेते हैं कुछ खेलने के लिए, बैडमिंटन जैसे फुटबॉल हो गया। तो ये भी इधर मैं खड़ा हूँ। तो अभी हम बाहर जाते हैं। अभी नहीं, ये स्कूल का बाहर का व्यू है। तो अभी हम बाहर जाते हैं, तो देखते हैं। तो अभी मैं स्कूल से बाहर आ गया हूँ। अभी मुझे छुट्टी हो गई थी। तो अभी ये देखे थे ना, काफ़ी ज़्यादा स्नो सड़क पर भी पड़ी हुई है। अभी इन्होंने साफ़ नहीं की, क्योंकि कल रात से ना जो स्नो हो रही थी, तो अभी काफ़ी ज़्यादा स्नो हो गई है। ये देखे थे ढेर लगा हुआ है। इधर फुल जो पाँव है ना, वो दाह जाता है। जब मैं सुबह स्कूल गया था, तो मेरे आधे कपड़े ख़राब हुए थे बर्फ़ की वजह से ना, गीले हो गए थे बैग भी। ये देखें इधर अभी शूज़ दिखाता हूँ आपको, बाहर निकल गए ना, इससे छोड़ते हैं। तो अभी मैं स्कूल जाने लगा हूँ, दोस्तों से मिलने, क्लास है अभी। तो अभी ये देखें ना, अभी आस्ता आस्ता वैसे हो रही है, लेकिन मेरे शूज़ भी ख़राब हो गए हैं। तो अभी हम स्कूल की तरफ चलते हैं। ये गाड़ी आई है, ये जो स्नो साफ़ करती है ना इधर वगैरह,
अभी ना जब मैं फ्रेंड्स के स्कूल आ गया हूँ इधर, तो मैंने पहले वीडियो बनाई हुई थी, आपको पता है। ये देखिए इधर ना स्नो है, काफ़ी ज़्यादा है इधर। तो अभी मैं साइड पर चल रहा हूँ, तो इधर साफ़ है, तो मैं साइड पे इसलिए चल रहा आराम से, यहाँ से फिसल जाता है बंदा। तो अभी ये देखें सारी स्नो है। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये पसंद आया